Dear Malayalam cinema, what have you done? Oh no, sorry, this is the wrong question. The right question is, how do you do it? Kaise karte ho aap ye? Hey guys, my name is Porush, this is Long Live Cinema, and in this video, we are going to talk about Janagana Mana, which is available for streaming on Netflix. This film was released in theaters in the last week of April. I could not watch it in the theaters, unfortunately. Maine apni us galti ko sudharne ke liye finally Netflix par is film ko dekha, and once again, I am simply stunned after watching this film, and that is why I asked this question in the beginning of this video, that how can you do this? Like, how do you do it? Kis tarah se aap is tarah ki kahaniyan banate hain? Kis tarah aap in kahaniyon ko likhte hain, sochte hain, execute karte hain? Itni brilliance, itni immaculate storytelling, how is it possible? I am genuinely stunned after watching the brilliance of Malayalam cinema. And Janagana Mana is once again a testament of how much attention you put towards devising the plot, how much attention you put towards, you know, making the script of a film. So Janagana Mana is basically an allegory of how we live in this world that is full of false narratives, and how maybe we have lost all sense of objectivity, because of which we get emotionally triggered. There are a lot of things happening around us जिसकी वजह से हम आसानी से emotionally triggered हो जाते हैं, और उस वजह से जिस तरह हम react करते हैं, the emotional trigger, that emotional reaction becomes the tool for politicians and their political parties to malign our perspectives and then align our inclination towards their ideologies and their viewpoints. This is a film that talks so much about what is happening in the current world, and I am like, जब मैंने फिल्म पूरी कर ली तब मैं सोच रहा था कि आप सच में 2 hours 40 minutes में 2 hours 41 minutes की फिल्म में आप इतना सब कुछ कैसे पैक कर सकते हैं. There are so many things that are happening in this film कि आप सोच में पड़ जाएंगे कि यार इतनी सारी चीजें आप, मतलब 2 hours 40 minutes 41 minutes to be specific, काफी लंबा टाइम है एक फिल्म के लिए, बट स्टिल आप जब इस फिल्म को खत्म करेंगे और जितनी चीजें इस फिल्म के अंदर हैं, आपको देखकर लगेगा नहीं यार, इस फिल्म को एक्चुअली 3 hours का होना चाहिए था, शायद 3.25 hours का होना चाहिए था. सबसे बड़ी बात जो मैंने आपको बताई इस फिल्म में, जो हमें देखने को मिलती है, कि किस तरह आज की दुनिया में हम फॉल्स पर्सपेक्टिव्स को मानकर, सच मानकर अपना ओपिनियन बना लेते हैं. हाउ वी डू नॉट थिंक अबाउट थिंग्स इन अ लॉजिकल वे. जिस तरह से हमारे आसपास जो चीजें होती हैं उन पर तुरंत हम अपना रिएक्शन दे देंगे, जजमेंट दे देंगे. वी विल जस्ट पुट इट आउट देयर बाय लिसनिंग टू सम न्यूज़ हेडलाइन, बाय रीडिंग सम सेंसेशनल पीस ऑफ न्यूज इन अ न्यूज़पेपर, एंड या उसके बाद फिर हम सोचते नहीं है कि हमारे जो थॉट प्रोसेस है और जो थॉट प्रोसेस से चीजें हम बोल रहे हैं सोशल मीडिया पर, उसका रिपरकशन क्या होगा. ओवरऑल अगर हम बात करें तो उसका ओवरऑल रिपरकशन क्या होगा. दिस इज समथिंग दैट दिस फिल्म टीचेस अस, इट ओपन्स आवर आईज, इट इज सच अ ट्रू मिरर ऑफ आवर सोसाइटी, ऑफ व्हाट इज ट्रूली हैपनिंग इन आवर सोसाइटी राइट नाउ, व्हिच वी सीम टू इग्नोर. सबसे बड़ी चीज जो इस फिल्म के मेकर्स ने करी है, इन ऑर्डर टू मेक द ऑडियंस रियलाइज अबाउट हाउ वी एक्चुअली एंड अप बिलीविंग इन फॉल्स पर्सपेक्टिव्स, ये चीज करने के लिए अगर आप नोटिस करेंगे, देन इस फिल्म का जो फर्स्ट हाफ है वो पूरा फर्स्ट हाफ एक फॉल्स नैरेटिव की तरह काम करता है. हम यहाँ पर देखते हैं एक स्टोरी, एक्सीडेंट होता है एक जगह, उस एक्सीडेंट की इन्वेस्टिगेशन होती है, धीरे धीरे हमें पता चलता है कि उस जगह पे क्या हुआ था, और एक पुलिस ऑफिसर को वहां पर अपॉइंट किया जाता है उस केस को देखने के लिए, उस केस को सॉल्व करने के लिए. किस तरह से वो पुलिस ऑफिसर काफी सारी प्रॉब्लम्स को फेस करते हुए अपनी ड्यूटी को पूरा करता है. जब लास्ट में उसको बोला जाता है कि तुम्हें इस केस से हटा दिया गया है, he still goes ahead and listens to his conscience and just kills the 4 perpetrators in an encounter, क्योंकि उसको लगता है कि वो सही है. बट जब फिल्म का सेकेंड हाफ शुरू होता है, दैट इज वेन यू रियलाइज कि जो भी आपने फर्स्ट हाफ में देखा था, इट वॉज नॉट ट्रू एट ऑल. उसमें कोई भी सच नहीं था, इट वॉज ऑल अ फैब्रिकेटेड ट्रूथ. जो भी आपने चीजें देखी थी वो सब गलत था. दिस इज हाउ द मेकर्स आर ट्राइंग टू टेल अस, दे आर ट्राइंग टू मेक अस रियलाइज कि जो जो चीजें आप देख रहे हैं अपने आसपास, सोशल मीडिया पर, ट्रेडिशनल मीडिया पर,
या फिर किसी से जो चीज आप सुनते हैं उस पर आप किस तरह तुरंत बिलीव कर लेते हैं जस्ट बिकॉज आपके इमोशंस को ट्रिगर कर दिया जाता है। यही चीज फिर जब हमें सेकेंड हाफ में बताई जाती है बाय द कैरेक्टर ऑफ पृथ्वीराज एज अ लॉयर, एज समवन जो सब कुछ जानता है कानून के बारे में, वो हमें फिर बताता है कि किस तरह हम ऑब्जेक्टिवली चीजों को यहाँ पर नहीं देख रहे। वो एक एक चीज वहां पर अनफोल्ड करता है, एक एक चीज के बारे में क्लियरली सबको बताता है, नॉट जस्ट टू द कोर्ट, नॉट जस्ट टू द जज और द लॉयर और द पीपल सिटिंग इन द कोर्ट, बट टू द ऑडियंस एज वेल। देयर वाज दिस वेरी फेमस डायलॉग ऑफ द प्रेस्टीज, आर यू वॉचिंग क्लोजली? So this is the question that the film is asking us in the entire second half, that are you watching closely? Did you actually see things that were happening? Did you actually see them properly? I mean, I don't think is video mein main kafi sari cheeze bata paunga because there is a lot happening in this film. There are a lot of things happening in this film jo shayad aapko khud experience karni padengi. But sabse achhi cheez jo mujhe yahi lagi wo ye ki yahan par फिल्म मेकर्स ने कोशिश करी है ऑडियंस को रियलाइज करवाने की कि हम फैक्ट्स, लॉजिक, ऑब्जेक्टिविटी को कभी नहीं भूल सकते। किसी भी तरह का जजमेंट बनाने से पहले हमें 100 बार सोचना चाहिए, हमें सारे फैक्ट्स को चेक करना चाहिए। आजकल शायद किसी के पास फैक्ट चेक करने का टाइम नहीं है, इसीलिए कोई भी तुरंत रीट्वीट कर देता है, तुरंत लाइक कर देता है, शेयर कर देता है। और यही डायलॉग फिल्म में है, इंस्टेंट कॉफी, इंस्टेंट टी, इंस्टेंट जस्टिस। सो एवरीबॉडी जस्ट वांट्स इंस्टेंट जस्टिस विदाउट इवन लुकिंग एट द फैक्ट्स। और जिस तरह से आजकल के चैनल्स के ऊपर मतलब आप क्लियरली देख सकते हैं कि वहां पर जिन न्यूज चैनल्स का नाम दिखाया गया है वो किस तरह से वहां पर दिखाया गया है कि यार न्यूज चैनल्स किस तरह एक इवेंट को फ्रेम करते हैं और लोगों के सामने प्रेजेंट करते हैं और किस तरह लोग उस प्रोग्राम को देखकर, उस न्यूज को देखकर इन्फ्लुएंस हो जाते हैं, वो इन्फ्लुएंस हर बार पॉजिटिव नहीं होती। दिस इज अ वेरी गुड फिल्म व्हेन इट कम्स टू रियलाइजिंग द रियलिटी ऑफ आवर वर्ल्ड। शारिस मोहम्मद हैज रिटन अ फैंटास्टिक स्क्रिप्ट, आई हैव टू से दैट। शारिस मोहम्मद हैज रिटन अ वेरी गुड स्क्रिप्ट, एवरीथिंग इज स्ट्रक्चर्ड सो वेल। और ये जो एक एलेगोरिकल रिप्रेजेंटेशन किया है हमारी सोसाइटी का बाय गिविंग अस अ फॉल्स नैरेटिव, मुझे सबसे अच्छी बात यही लगी इस फिल्म की कि जनरली आप सोचेंगे कि जो लीड कैरेक्टर्स हैं उनको शुरुआत में ही इंट्रोड्यूस कर दिया जाए, बट यहाँ पर टाइम लेकर एक एक इवेंट को एस्टैब्लिश करके लॉजिकल ऑर्डर में यहाँ पर जितने भी हमारे लीड कैरेक्टर्स हैं उनको इंट्रोड्यूस किया गया इस फिल्म में। मतलब फिल्म के आधे घंटे तक आपको सूरज वेंजरम उड़ू की, आई एम सो सॉरी अगर मैं उनका नाम गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ, बट आई थिंक शायद यही सही प्रोनाउंसिएशन है, अगर गलत है देन आई एम रियली सॉरी फॉर दैट। सो सूरज वेंजरम उड़ू का जो कैरेक्टर है वो पहले आधे घंटे तक दिखेगा ही नहीं कहीं। आधे घंटे बाद व्हेन यू हैव परफेक्टली एस्टैब्लिश्ड द स्टोरी, द कॉन्फ्लिक्ट, तब जाके हमें उस कैरेक्टर की एंट्री देखने को मिलती है। एंड शुरुआत में इन द इंटायर फर्स्ट हाफ किस तरह से हम उस कैरेक्टर के साथ सिंपथाइज कर लेते हैं, सॉरी एम्पथाइज कर लेते हैं by thinking कि अरे यार he is also someone जिसको hierarchy ने दबा के रखा हुआ है, ये अपनी नौकरी से मजबूर है और इसने इनका encounter इसलिए कर दिया क्योंकि that was the ultimate punishment that he wanted for those perpetrators, but that was not in his hands, so he took the matter in his own hands and killed all of them, killed all the 4 men and उसके बाद फिर human rights वाले उधर आ जाते हैं, फिर पूरा case होता है and then सेकेंड हाफ हमारा वही केस चल रहा होता है। एंड देन पृथ्वीराज का कैरेक्टर हमें सेकेंड हाफ में देखने को मिलता है। सेकेंड हाफ आता है इस फिल्म का लगभग 1.25 घंटे बाद। आई रियली लाइक दैट फैक्ट, मतलब मुझे ये चीज इतनी अच्छी लगी कि भाई तुमने लीड कैरेक्टर्स को आराम से इंट्रोड्यूस किया, यू आर नॉट जस्ट थ्रोइंग देम इन द स्टोरी विदाउट एनी मीनिंग। दिस इज समथिंग दैट आई रियली लाइक, ये मुझे बहुत अच्छी लगी चीज। एंड फिर धीरे धीरे करके जैसे जैसे फैक्ट्स हमारे सामने अनफोल्ड होते हैं, काफ़ी टाइम लगता है ऑडियंस को रियलाइज करने में क्योंकि ऑडियंस ऑलरेडी जस्ट लाइक द फोक्स इन द फिल्म, ऑडियंस यानी कि हम जो फिल्म देख रहे हैं वो भी अपना जजमेंट सुना चुके हैं कि जो पुलिस वाला है वो सही है और उसने सही किया। बट धीरे धीरे हमें वो जो लॉयर है, जो पृथ्वीराज का जो कैरेक्टर है, वो हमें
एक एक करके सारी चीजें बताता है कि नहीं, जो तुम सोच रहे हो ना वैसा तो बिल्कुल भी नहीं हुआ। एंड यहाँ पर जिस तरह से स्टोरी को वीव किया गया है, दैट इज हेल्पिंग अ लॉट। मतलब जहां पे जो जरूरत है, मतलब आप ये सोचिए कि एक फॉल्स नैरेटिव कैसे बनाया जाता है। फॉल्स नैरेटिव बनाने का सबसे आसान तरीका है फैक्ट्स को आधा बताना, गिविंग द हाफ फैक्ट्स, नॉट द कंप्लीट ट्रूथ, हाफ ट्रूथ। तो वहां पे हम जब पूरी फिल्म को दोबारा से देखते हैं इन द सेकेंड हाफ, व्हेन वी रिविजिट ऑल दोज सीन्स दैट वी हैव जस्ट वॉच्ड इन द फर्स्ट हाफ, विच इज लाइक अ नॉन लीनियर स्टोरी टेलिंग मेथड, तब हमें एक्चुअल बात पता चलती है, तब हमें हाफ ट्रूथ नहीं कंप्लीट ट्रूथ देखने को मिलता है। आई नो ये वीडियो की पेस बहुत स्लो है, आई कैन कंप्लीटली अंडरस्टैंड दैट, बट आई एम जेन्युइनली अमेज्ड एंड लाइक आई सेड आई एम स्टंड आफ्टर वॉचिंग दिस फिल्म। इस फिल्म के अंदर इतनी ज्यादा डेप्थ है कि कहानी आसान नहीं है, सच है, हमारे सोसाइटी की कहानी है ये, द ट्रू मिरर ऑफ आर सोसाइटी, बट स्टिल इट इज़ नॉट एन ईजी स्टोरी टू राइट। और जिस तरह से यहाँ पर हर एक चीज़ को जितना रियलिटी के क्लोज रखने की कोशिश करी गई है, दैट इज़ कमेंडेबल। सो आई वोंट टेक टू मच ऑफ योर टाइम टुडे, आई विल जस्ट से दैट दिस इज अ फिल्म दैट एवरी इंडियन शुड वॉच। यस, यू हर्ड इट, एवरी इंडियन शुड वॉच दिस फिल्म, बिकॉज दिस इज ट्रूली एन आई ओपनिंग स्टोरी। And I think यहाँ पर इस फिल्म के एंड में इसका सेकेंड पार्ट भी टीज किया गया है, सो लेट्स होप दैट वी गेट टू सी अ सेकेंड पार्ट ऑफ जनगणमाना, बिकॉज आई एम श्योर दैट इट इज गोइंग टू बी एज एक्साइटिंग एंड एज थ्रिलिंग एंड एज आई ओपनिंग एज द फर्स्ट पार्ट। आई रियली लव द परफॉर्मेंसेज ऑफ एवरी एक्टर, एवरी वन डिड वेरी वेल, द सॉन्ग्स आर ग्रेट, द बैकग्राउंड स्कोर बाय जेक्स बिजॉय, एंड ऑफकोर्स ही इज ऑल्सो द म्यूजिक डायरेक्टर, अगेन बहुत अच्छा काम किया है उन्होंने, जस्ट लाइक हिज प्रीवियस फिल्म्स। And I thoroughly enjoyed watching this film. And if you have watched it as well, I'm sure aapne bhi bahut enjoy kiya hoga. I would love to know your thoughts about the film in the comments down below. So that's it from me in this video. I will see you soon in the next one. Till then, take care of yourself and long live cinema.